क्या आप जानते हैं कि अमेजन वर्षावन को धरती के फेफड़े कहा जाता है? यह वर्षावन पृथ्वी की लगभग 20% ऑक्सीजन का उत्पादन करता है। यहाँ 390 बिलियन पेड़ हैं और लाखों प्रजातियां पाई जाती हैं। अमेजन नदी, जो इस वन से होकर बहती है, दुनिया की दूसरी सबसे लंबी नदी है। ये नदी और जंगल यहाँ के आदिवासी जनजातियों का घर हैं। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई, तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें, ताकि आप और भी रोचक जानकारियां पा सकें। धन्यवाद।